गाड़ी को स्टार्ट करके मैंने इंजन की आवाज़ आपको सुना दी है। अब इसको अच्छे से डायग्नोज करते हैं। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं सब लोग? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? आई होप सब ठीक ठाक और खैरियत से होंगे, सब मज़े में होंगे। तो जी आज का दिन स्टार्ट करते हैं अल्लाह का नाम लेके और आज की वीडियो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक हमारा होने वाला जी होंडा सिविक RS टर्बो 2017 मॉडल गाड़ी के ऊपर। और गाड़ी का हम क्या काम कर रहे हैं, गाड़ी मेरे पास सही है कुछ इंजन की नॉइज़ के लिए। कस्टमर कह रहे हैं कि गाड़ी को स्टार्ट करके जैसे ही AC ऑन करके गाड़ी को ड्राइव करते हैं तो इंजन में से अजीब किसी किस्म की आवाज़ आती है, तो वो काफ़ी डेंजरस आवाज़ है। तो इसीलिए गाड़ी लेके हम आपके पास आ चुके हैं। तो गाड़ी को करते हैं डायग्नोज करके कंप्लीट डिटेल आपको शेयर करते हैं। उससे पहले अगर हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो जो ब्लॉग इससे जल्द आप तक पहुँचते रहें। तो बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं गाड़ी के ऊपर। अस्सलामुअलैकुम। तो फाइनली हम आ चुके हैं गाड़ी के ऊपर। और गाड़ी कौन सी है जी? होंडा सिविक RS टर्बो 2017 मॉडल गाड़ी है और गाड़ी की माइलेज है अराउंड अबाउट 1 लाख। अब ये कंफर्म नहीं है कि जो गाड़ी की माइलेज है वो जेन्युइन है या इस गाड़ी का मीटर रिवर्स है। तो इस गाड़ी के अंदर आ रही है एक आवाज़ जो कि मैं आपको सुना भी देता हूँ। गाड़ी का लीवर हमारा D में है। जैसे ही हमने AC ऑन किया तो एक्सीलेटर देंगे तो ये अब आवाज़ आप सुन सकते हैं। आवाज़ आपने सुन ली है। अब गाड़ी के बाहर जाके मैं दोबारा से आवाज़ आपको सुना देता हूँ कि आवाज़ कौन सी है, किस तरह की है। तो स्टार्ट करके इंजन की आवाज़ मैंने आपको सुना दी है, किस तरह की आवाज़ आ रही है। लाइक गाड़ी को जैसे ही आप स्टार्ट करके D में डालते हैं और साथ में AC भी ऑन करते हैं तो ख़ास एक RPM के ऊपर आके बहुत ही अजीब सी आवाज़ आती है, जो कि किस चीज़ की है, वो है ऑटो टेंशनर की। आपको मैंने दिखाया भी है कि ऑटो टेंशनर जो है जैसे ही उसके ऊपर लोड पड़ता है तब वो खर्र खर्र करके आवाज़ भी निकाल रहा है। और उसके साथ साथ उसकी जो बेल्ट है उसकी मूवमेंट आपने देखी है कि बहुत ज़्यादा वो फटफड़ा रही है, मतलब बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन हो रही है उसकी जो बेल्ट है। और अब इसको अच्छे से डायग्नोज करने वाला जो काम था वो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले इसकी जो बेल्ट है उसको रिमूव करते हैं। बेल्ट बाहर निकाल के बेल्ट की कंडीशन देखते हैं कि इसकी जो बेल्ट है उसकी क्या कंडीशन है, ताकि मैं अपने सब्सक्राइबर अपने भाइयों को हर चीज़ अच्छे से शेयर कर सकूं। सबसे पहले इसकी जो बेल्ट है वो बाहर निकालने वाला काम स्टार्ट करते हैं, क्योंकि गाड़ी जो है वैसे भी 1 लाख किलोमीटर चली हुई है। अब ये कंफर्म नहीं है कि गाड़ी जो है वो वाकई 1 लाख की चली हुई है या इस गाड़ी का मीटर रिवर्स है, क्योंकि आजकल ये चीज़ बहुत आम हो चुकी है कि गाड़ी आप अच्छे से चलाएं 3-4 लाख, उसके बाद गाड़ी का मीटर रिवर्स करें और बाद में सेल आउट कर दें। तो इसकी बेल्ट हमने बाहर निकाली है। अब बेल्ट की कंडीशन आपको दिखाते हैं। तो बेल्ट की कंडीशन आप देख के परेशान हो जाएंगे कि बेल्ट जो है वो टोटली डैमेज है और हर जगह से क्रैक है, मतलब कोई भी जगह इसकी ऐसी नहीं है जहाँ से जो बेल्ट है वो क्रैक नहीं है। बेल्ट की जगह जगह पे आप देख सकते हैं, कुछ कुछ जगह पे तो पीस ही मतलब उड़ चुके हैं, टूट चुके हैं, और कुछ जगह पे तो बेल्ट बिल्कुल क्रैक हो चुकी है। अब कस्टमर को गाइड करते हैं कि इसकी जो बेल्ट और टेंशनर जो है इसको चेंज कर लें, फिर बाद में देखेंगे कि कस्टमर हमें किस चीज़ की अप्रूवल देते हैं। देखिए, हमारा फ़र्ज़ बनता है कस्टमर को गाइड करना। अब कस्टमर की मर्ज़ी है कि वो पार्ट चेंज करवाएं या ना करवाएं, कोई ज़बरदस्ती तो हम कर नहीं सकते। तो कस्टमर कह रहे हैं कि फ़िलहाल आप इसका जो बेल्ट है वो चेंज करें और बाद में देखेंगे कि टेंशनर चेंज करने की ज़रूरत है या नहीं है। लेकिन हमने कस्टमर को बताया कि बेल्ट चेंज से काम नहीं चलेगा, अभी इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा आवाज़ है तो हमें इसका जो टेंशनर है वो भी चेंज करना पड़ेगा। लेकिन कस्टमर फ़िलहाल अपनी ज़िद पे हैं, वो कहते हैं कि फ़िलहाल आप इसका जो बेल्ट है जस्ट वही लगाएं और गाड़ी को चेक करें। बेल्ट की कंडीशन मैंने आपको दिखा दी है। बेल्ट की कंडीशन के बाद ये सामने लगा हुआ इसका टेंशनर का जो जैक है उसकी कंडीशन आप देख सकते हैं, वो मतलब फुल लीक हो चुका है, उसमें से जितना भी ऑयल है वो सारा ड्रेन हो चुका है। इसकी वजह से ही काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर आवाज़ है।
देखें शॉक जो है अगर भी बिल्कुल ठीक और ड्राई हो तो फिर हम कह सकते हैं कि ये लीकेज नहीं कर रहा, लेकिन हमारा फ़र्ज़ बनता था हमने कस्टमर को गाइड करना। हमने ये चीज़ कस्टमर को दिखा भी दी है और बता भी दी है कि टेंशनर जो है वो भी ख़त्म है, वो भी डैमेज है, वो भी आपको चेंज करना पड़ेगा। तो कस्टमर कह रहे हैं कि फ़िलहाल अब इसका जो बेल्ट है वही चेंज करें। तो बेल्ट होंडा की 100% जेन्युइन हमारे पास आ चुकी है। RS टर्बो 2017-18 मॉडल गाड़ी है। अब इसका जो बेल्ट है वो बाहर निकाल के इस बेल्ट की भी कंडीशन मैं आपको दिखा देता हूँ कि बिफ़ोर एंड आफ्टर बेल्ट में क्या फ़र्क था, जो कि हमने इसका बेल्ट चेंज किया है। देखें टाइम के साथ साथ बेल्ट जो है वो डैमेज भी होती है और उसकी लेंथ में फ़र्क भी आता है। तो कस्टमर फ़िलहाल अपनी ज़िद पे हैं कि नहीं आप बेल्ट चेंज करें, मुझे पता है कि बेल्ट चेंज से हमारा मसला हल हो जाएगा। तो बेल्ट की कंडीशन आपने देख ही ली है और टेंशनर की कंडीशन मैंने आपको दिखा दी है कि टेंशनर की क्या कंडीशन है। अब इस बेल्ट को गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करने वाला जो काम है वो स्टार्ट करते हैं और साथ साथ आपको हम शेयर करते जाएंगे कि कौन कौन सा काम हमने किस किस तरीके से किया है। देखें वैसे टर्बो के अंदर जो टेंशनर है इसकी कंप्लेन बहुत कम है। अगर 1.8 की निस्बत अगर मतलब बात की जाए तो एवरेज जो है वो टर्बो की बहुत कम कंप्लेन है, लेकिन 1.8 की काफ़ी कंप्लेन है। काफ़ी टेंशनर उसके बैरिंग आवाज़ करते हैं या उसका शॉक आवाज़ करता है और काफ़ी कंप्लेन है, लेकिन टर्बो के अंदर बहुत कम कंप्लेन है। तो फाइनली बेल्ट जो थी हमारी इंस्टॉल हो चुकी है, बेल्ट हमारी लग चुकी है जो कि आपको नज़र भी आ रही होगी। अब गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और बाद में आपको दिखाते हैं क्या सेम वही आवाज़ है या नहीं है। साथ ही ख़ुद भी चेक करेंगे और आपको भी दिखा देंगे कि इसके अंदर से आवाज़ किस तरह की आ रही है। तो शील्ड हमने दोबारा लगाने वाला काम स्टार्ट कर दिया है क्योंकि हमारी जो बेल्ट है वो गाड़ी के अंदर इंस्टॉल हो चुकी है। अब सेम लाइक वैसे ही गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, गाड़ी को डी में डालेंगे, उसके बाद एसी ऑन करके देखेंगे कि दोबारा से इंजन के अंदर आवाज़ है या नहीं है। आपको भी दिखाएंगे और हम खुद भी सुनेंगे और बाद में टेस्ट ड्राइव करके भी आपको दिखाएंगे कि इंजन के अंदर किसी किस्म की नॉइज़ है या नहीं है। तो कस्टमर कह रहे हैं कि मुझे उम्मीद है कि ये मसला हल हो जाएगा। देखिए मसला हल तो नहीं होगा, हाँ हम ये कह सकते हैं कि नई बेल्ट के साथ थोड़ा सा आवाज़ में फ़र्क आ जाएगा। स्टार्ट करने के बाद मैंने आवाज़ खुद भी सुनी है और आपको भी सुना दी है कि इंजन के अंदर आवाज़ 50-50 है, मतलब कह लें कि 50% आवाज़ ख़त्म हुई है और 50% आवाज़ जो है वो स्टिल अभी भी आ रही है। गाड़ी का काम हमने कंप्लीट कर दिया है। कस्टमर ने क्या गाड़ी को टेस्ट करते हैं, लेकिन मैंने टेंशनर जो है वो अभी चेंज नहीं करना है। तो हमने कस्टमर को बता दिया है कि टेंशनर चेंज करना पड़ेगा। तो गाड़ी को लेके हम वापस रोड के ऊपर आ चुके हैं। अब इंजन को थोड़ा सा एक्सीलरेट करके आपको सुनाते हैं कि आवाज़ है या नहीं है। अभी आपने देख लिया है कि इंजन को हमने खड़ी करके रेस भी दी है और गाड़ी को भी ड्राइव भी कर रहे हैं। किसी किस्म की अभी तो इस तरह की आवाज़ फील नहीं हो रही, लेकिन फिर भी ख़ास एक RPM के ऊपर आवाज़ फील हो रही है। थैंक यू। अस्सलामुअलैकुम। तो गाड़ी को डायग्नोस करने वाला जो काम था सारे का सारा हमने कंप्लीट किया। जब हमने गाड़ी को डिटेल में डायग्नोस किया तो पता चला कि गाड़ी का जो ऑटो टेंशनर है जो बेल्ट को ऑटोमेटिकली टाइट करता है उसका शॉक जो है वो काफ़ी ज़्यादा वीक हो चुका था, जिसकी वजह से इंजन के अंदर काफ़ी ज़्यादा आवाज़ भी थी। लाइक जैसी गाड़ी को हम स्टार्ट करके डी में डालते हैं और एसी ऑन करते हैं, इंजन के ऊपर लोड पड़ता है तो तब टेंशनर जो है वो एक्सलेशन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रहा था, जो कि मैंने आपको दिखाया भी है। और कस्टमर ने कहा कि फ़िलहाल आप इसका जो बेल्ट है वो चेंज करके देखें कि इंजन की आवाज़ कम होती है या नहीं होती है। कस्टमर के कहने पे हमने उसका जो बेल्ट था वो चेंज कर दिया, जो कि मैंने आपको दिखा भी दिया है। लेकिन जो टेंशनर था वो कस्टमर ने कहा चेंज नहीं करना। लेकिन बेल्ट चेंज करने के बाद जब हमने गाड़ी को टेस्ट किया तो आप कह लें कि पहले की निस्बत अगर 100 में से अगर हम कहें तो 50% आवाज़ कम हुई थी, लेकिन 50% आवाज़ तब भी थी। लेकिन कस्टमर ने कहा टेंशनर चेंज नहीं करना, जस्ट आपने बेल्ट ही चेंज करना। तो बेल्ट चेंज करके गाड़ी को हमने ओके करके कस्टमर को डिलीवर कर दी है। देखिए हमारा फ़र्ज़ बनता है कस्टमर को बताना, अब कस्टमर की मर्ज़ी है वो काम करवाएं या ना करवाएं। हमने तो कहा था कि बेल्ट और टेंशनर दोनों चेंज कर लें, लेकिन कस्टमर ने कहा टेंशनर नहीं करना, जस्ट बेल्ट ही करना है। तो बेल्ट करके हमने कस्टमर को डिलीवर कर दी गाड़ी। आई होप आज की वीडियो और आज का व्लॉग आप सबको अच्छा लगा होगा। मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ और व्लॉग्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोज़ व्लॉग इससे कल तक पहुँचते रहें।
मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।